हीरा, ये क्या लेकर आया है तू? ये खत किसने भेजा है? अरे हसन भाई, मैं आपका छोटा भाई बात कर रहा हूँ। आपसे एक दोस्त मिलने आया हुआ है। अच्छा, तू मेरे छोटे भाई का पैगाम लेकर आया है। चल हम उस दोस्त को मिलने चलते हैं। तेरा इंतजार करूं